तोता आसमान में उड़कर दूर से आने वाले खतरे की खबर देता है। दोस्तों, जंगल को बचाने का वक्त आ गया है। हम आपके साथ हैं शेर भाई, कितना दिखेंगे? अमदा, आओ मंसूबा बनाएं। कितने तुम्हारी सूंघने की ताकत से रास्ता ढूंढोगे? बहुत अच्छा, दिखाओ हमें। सुनो, रास्ता इस तरफ है। हाथी आ गया। चलो सबको नहला देता हूँ। चलो तूता, एक साथ डांस करते हैं। जी हाँ बंदर, मजाहिया डांस। हाँ देखो, सब हंस रहे हैं। चलो और तेज। चलो घर चलते हैं। ठीक है, रास्ता दिखाता हूँ। शुक्रिया रॉबर्ट। चलो मेरी पैरवी करो। जैसे तैसे। चलो सब मिलकर एक खूबसूरत बाग लगाएं। हाँ बहुत अच्छा ख्याल है। चलो शुरू करें। वाह देखो कैसे खुल रहे हैं। अरे अचानक बारिश शुरू हो गई। तेज बारिश है, जल्दी करो। इस बड़े दरख्त ये रहा, हम सब महफूज हैं। अचानक बारिश शुरू हो गई। चलो सब दरख्त के नीचे। हाँ जल्दी करो। अब हम महफूज हैं। दोस्तों, मैंने एक खुफिया रास्ता ढूंढ लिया है। देखो पहुंच गए। कितना खूबसूरत नजारा है। रुको, मैं इस दरख्त को हटा देता हूँ। जोर लगाओ। हो गया, रास्ता साफ है। मैं इसे ढूंढ लूंगा। वाह, कुत्ते की सूंघने की ताकत बहुत अच्छी है। मिल गया। दोस्तान, मुत्तहिद रहो और एक दूसरे की मदद करो। ये गेंद हमारी दोस्ती की अलामत है। चलो मेरे साथ डांस करो। ताली बजाएं। अब घूमो और कूदो। तोता सबको बताता है कि मिलजुल कर रहना ही असल खुशी है। चलो सब मिलकर जंगल को साफ करें। हाँ हम मिलकर खूबसूरत बनाएंगे। जी हाँ, सब मिलकर हमने कर लिया। बहुत अच्छा लग रहा है। हेलो दोस्तों, ये मेरे तमाम जानवर दोस्त हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो मेरा यूट्यूब चैनल फरमान जलाल ज़ीवर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा मिले। शुक्रिया। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।